देखिए दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन पैग मसाला राइस। देखते जाइए कैसे बनता है। खाने में बहुत टेस्टिंग रहेगा। अगर आप भी ऐसा आइटम बनाने का सीखने का चाहते हो तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए। पहले बनाएंगे सादा ऑमलेट, उसके बाद बनाएंगे चिकन फ्राई राइस, उसके बाद बनाएंगे चिकन मसाला अदरक लहसुन वाला ड्राई मसाला बनाएंगे। उसके बाद राइस के ऊपर डाल देंगे। खाने में बहुत ही यूनिक रहेगा। देखिए कैसा है।